देखिए। अस्सलाम वालेकुम भाई। जिस वीडियो में अगर सॉन्ग नहीं आ रहा है, आप इंस्टाग्राम में जाके इस तरह से आप जो है वो वीडियो को ढूंढिए। देखिए मैं अभी दिखाता हूँ आपको। ऐसे एक एक करके आप वीडियो चेक करेंगे तो आपको खुद ही मालूम पड़ जाएगा। ये देखिए, इस वीडियो पे जो है सॉन्ग नहीं आ रहा है। इसमें बोल रहा है रिप्लेस ऑडियो। आप जो है ये रिप्लेस ऑडियो पे मारिए। यहाँ पे आप चेक कर लीजिए 34 लाइक्स हैं। रिप्लेस ऑडियो पे आप एक बार जब मारेंगे तो अब यहाँ पे देखिए रिप्लेस ऑडियो ओरिजिनल ऑडियो आप इसमें सेट कर सकते हैं। इस पे मार के आप कोई भी गाना इसमें से लगा सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं ये वाला चूज़ करता हूँ, ये वाला सॉन्ग मैं लगा देता हूँ। ये सेट कर दिए, ओके कर दिए। अब यहाँ पे सबसे ऊपर जो हरी बूंदी दिख रही है इस पे मार दीजिए। ये गाना आपका अपडेट हो गया है इस पे। बस आधा घंटा आप इंतज़ार कीजिए, ऑटोमेटिक आ जाएगा। अगर बाई चांस नहीं आ रहा तो एक काम करिए आप, जो सॉन्ग नहीं आ रहा आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। सॉन्ग नहीं आ रहा, 34 लाइक्स है। अभी मैं आपको इसी में दिखाता हूँ कैसे आएगा। अब आप यहाँ से जो है बैक चले जाइए प्ले स्टोर में, इसको इंस्टाग्राम सर्च करिए। देखिए अपडेट मांग रहा है, इसको अपडेट कर दीजिए। थोड़ा 1 मिनट लगेगा अपडेट होने में। अपडेट हो गया, इंस्टॉल हो रहा है। अब इसको आप जो है ओपन करिए या बैक करके इंस्टाग्राम में जाइए। अपने प्रोफाइल में जाइए, वहाँ से वो वीडियोस ढूंढिए जिसमें सॉन्ग आपने अभी सेट किया उस तरह से। देखिए अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए, ये वाली वीडियो में सॉन्ग नहीं आ रहा था। देखिए यही सॉन्ग मैंने लगाया था, ये सॉन्ग देखिए आ गया।